Hello everyone, welcome to Hindi Vidya. On this channel, you can learn how Hindi is spoken in daily conversation in India and the various way to express it. In this video, we will going to learn some Hindi word meaning with the sound of a. So let's start the video. Childhood, बचपन, बचपन, ginger, अदरक, अदरक, लोटस, कमल, कमल, रिवेंज, बदला, बदला, रेसर, धावक, धावक, कंडीशन, हालत, हालत, डिजर्विंग, हकदार, हकदार, विविचिंग, बहकाना, बहकाना, कोर्ट, दरबार, दरबार, न्यूज़पेपर, अखबार, अखबार, क्लोथिंग, पहनावा, पहनावा, इंसिडेंट, वारदात, वारदात, आर्टिस्ट, कलाकार, कलाकार, स्कूल, पाठशाला, पाठशाला, स्काई, आसमान, आसमान, सडनली, अचानक, अचानक, स्वॉर्ड, तलवार, तलवार, गवर्नमेंट, सरकार, सरकार, स्ट्राइक, हड़ताल, हड़ताल, गॉड, भगवान, भगवान, रेन, बरसात, बरसात, जूसी, रसदार, रसदार, क्राइम, अपराध, अपराध, नॉनसेंस, बकवास, बकवास, डिनाइल, इनकार, इनकार, फेबुलस, शानदार, शानदार, इनफेमस, बदनाम, बदनाम, अननोन, अनजान, अनजान, अनप्रिंसिपल्ड मैन, बदमाश, बदमाश, एनिमल, जानवर, जानवर, नेम, नाम, नाम, टाइम, काल, काल, मेलोडी, राग, राग, डांस, नाच, नाच, नाइट, रात, रात, फायर, आग, आग, हेयर, बाल, बाल, वायर, तार, तार, स्टार, तारा, तारा, हैंड, हाथ, हाथ, फोरहेड, माथा, माथा, वेब, जाला, जाला, वर्क, काम, काम, चिक, गाल, गाल, नेकलेस, हार, हार, लॉक, ताला, ताला, ब्लैक, काला, काला, डिफीटेड, हारा, हारा, आर्ट, कला, कला, ब्रिंग, लाना, लाना, ग्रास, घास, घास, फास्ट, उपवास, उपवास, गार्डन, उपवन, उपवन, न्यूज़पेपर, अखबार, अखबार, हनी, शहद, शहद, न्यूज़, खबर, खबर, इजी, सरल, सरल, जूस, शरबत, शरबत, यू, आप, प्राइड, आन, आन, टुडे, आज, आज, इनकम, आय, फायर, आग, आग, रेक्टेंगल, आयत,
आयात, lips, अधर, अधर, between you all, आपस, आपस, laziness, आलस, आलस, shelter, आश्रय, आश्रय, hermitage, आश्रम, आश्रम, pulse, दाल, दाल, ear, कान, कान, glory, शान, शान, wind, हवा, हवा, mango, आम, आम, grandfather, बाबा, बाबा, uncle, चाचा, चाचा, neck, गला, गला, half, आधा, आधा, fresh, ताजा, ताजा, light, उजाला, उजाला, cloud, बादल, बादल, market, बाजार, बाजार, love of a mother, ममता, ममता, hope, आशा, आशा, spices, मसाला, मसाला, song, गाना, गाना, food, खाना, खाना, बात, नहाना, नहाना, पेपर, कागज़, कागज़, थ्रेड, धागा, धागा, गेट, दरवाज़ा, दरवाज़ा, nowadays, आजकल, आजकल, टोमेटो, टमाटर, टमाटर, स्पिनच, पालक, पालक, राइस, चावल, चावल, रोड, पथ, पथ, पॉट, गमला, गमला, मदर, माता, माता, अर्थ पॉट, मटका, मटका, बीटल, पान, पान, पिकल, अचार, अचार, काव, गाय, गाय, शिप, जहाज, जहाज, अम्ब्रेला, छाता, छाता, किंग, राजा, राजा, कैरेट, गाजर, गाजर, क्रैकिंग, दरार, दरार, ऑर्फन, अनाथ, अनाथ, रिलीफ, राहत, राहत, सोरनेस, खटास, खटास, स्काई, आकाश, आकाश, स्पाइनिंग व्हील, चरखा, चरखा, हेल्पलेस, लाचार, लाचार, वेल डन, शाबाश, शाबाश, इंक, दबात, दबात, मैड, पागल, पागल, बैक, वापस, वापस, ब्लैंकेट, चादर, चादर, बैड, खराब, खराब, प्रोसेसन, बारात, बारात, पॉलन, पराग, पराग, इजी, आसान, आसान, टेल, कहना, कहना, रिवार्ड, इनाम, इनाम, राइडिंग, सवार, सवार, सोसाइटी, समाज, समाज, रेस्ट, आराम, आराम, सेक्रेड, पावन, पावन, क्वेश्चन, सवाल, सवाल, स्ट्रेंथ, ताकत, ताकत, सिमिलर, समान, समान, ब्यूटीफाई, सजना, सजना, क्यू, कतार, कतार, सन इन लॉ, दामाद, दामाद, मिरर, आईना, आईना,
clever, चालाक, चालाक, outside, बाहर, बाहर, gratitude, आभार, आभार, pomegranate, अनार, अनार, child, बालक, बालक, garbage, कचरा, कचरा, fear, डरना, डरना, flow, बहना, बहना, voice, आवाज, आवाज, आंसर, जवाब, जवाब, हाउस, मकान, मकान, ड्रामा, नाटक, नाटक, हीरो, नायक, नायक, बिल्डिंग, इमारत, इमारत, टिल नाउ, अब तक, अब तक. Thanks for the watching my video. Do subscribe and turn the notification on so you get the notification of new videos. If you have any Hindi related question, please comment. I will give you quick answer. I will talk to you all in my next video. तब तक के लिए नमस्ते.